हे एवरीवन, अगर आप मालदीव ट्रिप प्लान कर रहे हो तो ये रहा क्विक गाइड। लेट्स डिस्कस थिंग्स टू डू। फर्स्ट इज स्नॉर्कलिंग एंड स्कूबा डाइविंग। आपको पता है यहाँ की कोरल्स और मरीन लाइफ वर्ल्ड फेमस है। नेक्स्ट इज डॉल्फिन और सनसेट क्रूज। ये भी एक बहुत ही मैजिकल एक्सपीरियंस है। फिर कुछ वाटर स्पोर्ट्स है जो आप कर सकते हो, जैसे कि कायाकिंग, जेट स्की और पैरासेलिंग। एंड ऑफ कोर्स बस रिलैक्स करना ऑन व्हाइट सैंडी बीचेस अंडर द पाम ट्रीज। नाउ बेस्ट टाइम टू विजिट। तो बेस्ट टाइम टू विजिट है नवंबर टू अप्रैल, क्योंकि ये ड्राई सीजन होता है। स्काई क्लियर होता है और वाटर्स एकदम काम रहते हैं। तो बस मालदीव्स एक परफेक्ट मिक्स है लग्जरी और नेचुरल ब्यूटी का। सो पैक योर स्विमसूट्स, बुक योर स्टे और तैयार हो जाओ एक ड्रीमी वेकेशन के लिए। इफ यू हैव एनी अदर क्वेश्चंस प्लीज कमेंट। आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वन। बाय बाय, हैप्पी ट्रैवलिंग।